दोस्तों, अक्सर हम अपनी उंगलियों को चटकाते रहते हैं, लेकिन क्या आपने ध्यान दिया, एक बार किसी उंगली को चटकाने के बाद उसी उंगली को दोबारा से चटकाने पर चटकने की आवाज नहीं आती। चलिए जानते हैं इसके पीछे का विज्ञान। जब आप किसी जोड़ को फोड़ते या चटकाते हैं, तो आप जोड़ में मौजूद कैप्सूल को फैलाते हैं और चटकने की आवाज आती है। उस कैप्सूल में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैसें होती हैं। चटकने पर गैस तेजी से निकलती है, जिससे बुलबुले बन जाते हैं। उसी उंगली से फिर से चटकाने के आवाज के लिए आपको तब तक इंतजार करना होगा जब तक कि गैसें फिर से कैप्सूल में वापस नहीं आ जाए। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस आगे देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कर लीजिए।